Hey guys, welcome back to my YouTube channel Pakistani Girlje. तो आज इस वीडियो में रखने जा रही हूँ उसका टाइटल है Smart Move by India to Defeat China One Sun One World One Grid Project. और इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है. Make sure to support the original creator. तो बगैर टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एंड पे इसके व्यूज शेयर करते हैं. हमारे चीनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या कोई स्मार्ट सोल्यूशन है, कोई ऐसा सोल्यूशन जो चाइना के अगेंस्ट इंडिया को एक बड़ा एडवांटेज दे सकता है? The answer is yes. Today, in the next 3 minutes, we are going to tell you a unique way jisse India Atmanirbhar ban sakta. We are talking about clean energy. One sun, one world, one grid. India wants to create a system so that different countries can generate electricity through solar power and share it with one another all over the world. आज तक पूरी दुनिया ने इससे ज्यादा एम्बिशियस प्रोजेक्ट शायद ही कभी देखा होगा. अगर आपको ये पॉजिटिव न्यूज अच्छी लगती है तो प्लीज शेयर दिस वीडियो सो दैट मोर पीपल फाइंड आउट व्हाट एक्शंस इंडिया इज टेकिंग. हम ऐसे ही इंडिया के बारे में पॉजिटिव सॉल्यूशन ओरिएंटेड वीडियोस बनाते हैं. तो अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए. टुडे चाइना इज अ सुपर पावर. चाइना हैज यूज्ड द इकॉनमी टू कंट्रोल बोथ एशियन एंड अफ्रीकन कंट्रीज. यूरोप से लेके एशिया तक वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव के साथ चाइना एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बना रहा है जिससे बाकी की कंट्रीज चाइना पे और डिपेंडेंट हो और निर्भर हो. चाइना इंडिया को सी रूट से हर तरफ से कवर कर रहा है. वी हैव एक्सप्लेन्ड इट इन दिस वीडियो. And now India wants to fight back with a similar strategy, but a strategy that benefits everybody. Solar energy. हमें सिर्फ एक घंटे में जितनी सोलर एनर्जी मिलती है वो सारी एनर्जी पूरे वर्ल्ड की पूरे एक साल की एनर्जी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कर सकती है. और दुनिया के 5 सबसे बड़े सोलर प्लांट्स में से 3 इंडिया में. सोलर एनर्जी के कितने फायदे हैं ये हमने बचपन से सीखा है. फिर भी आज इंडिया में 60% से ज्यादा एनर्जी कोल से जनरेट होती है. Why? To understand this, we have to ask a question. If solar energy is free and solar energy is good for the environment, why can't we switch to solar energy? Teen simple, lekin kafi serious problems hai. Solar is intermittent. On cloudy days or during monsoons, you can't generate solar energy. Most importantly, at nights. Solar energy se aap 24/7 energy generate nahi kar sakte. Solar is diluted. Sari energy ek jagah par concentrated nahi hai. Ye solar farms bahut zyada jagah le lete. A smaller country that doesn't have enough land will consider investing in a thermal power plant so that it can generate more power in a small area. Solar can't be stored. Actually, electricity efficiently or effectively store nahi kar sakte. Aapki demand ko constantly ek supply se match karna padta. After electricity is generated, it is transported and then used. And for this, you need a grid system in every country. In sare problems ke solution ke liye, hume thoda creative banna padega. What if we forget the boundaries for a second? जब इंडिया में रात होती है तो ब्राजील में दिन होता है. इज इट पॉसिबल कि इंडिया में सनसेट होने के बाद मिडल ईस्ट में, फिर अफ्रीका में और ऐसे ही करते करते पूरे वर्ल्ड में कंटिन्यूअसली जनरेशन, ट्रांसमिशन और सप्लाई चलता रहे? इज इट पॉसिबल टू क्रिएट अ वर्ल्ड वाइड ग्रिड वेयर एवरी कंट्री कैन एक्सचेंज इलेक्ट्रिसिटी एज एंड व्हेन देयर इज अ नीड? And that's where One Sun, One World, One Grid initiative comes in. Tropic of Cancer or Tropic of Capricorn ke beech jo sari countries aati hai unhe sunshine countries kehte hain. Now these countries can play a major role in solar power generation and India will be the center. Pehle phase mein India ko Middle East se aur Southeast Asia se connect karenge. Dusre phase mein African countries ko aur teesre phase mein pure world ko ek international clean energy grid se connect karne ka plan. This will create jobs, save the environment and give electricity to both India and other countries. India wants to connect the world but not with economic dominance, by sharing economic benefits. You see, all of this will take a long time aur investment se execution tak isme bahut sare challenges hain. But I am optimistic because India has proved ki wo aise ambitious projects effectively complete kar sakta hai. Take the example of Cochin Airport. In 2015, Cochin Airport became the world's first solar-powered airport, जहाँ के सारे tasks solar power से, यानी clean energy के साथ होते हैं। इसकी शुरुआत छोटी थी, with just 400 rooftop solar panels, and right now they have more than 46,000 solar panels that power the entire airport. इसकी total cost 62 crore rupees है, और ये पूरी cost उस airport ने सिर्फ 4 साल में recover की। इसका मतलब ये है कि अभी ये airport जो सारी electricity use करता है वो फ्री में यूज करता है, वो उसने खुद जनरेट किया. कोलकाता एयरपोर्ट यूज द सेम अप्रोच. एज अ रिजल्ट आज ये दोनों एयरपोर्ट्स अपनी जरूरत से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं और एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी अपने ग्रिड में भेजते हैं. नाउ दैट्स द पावर ऑफ ह्यूमन स्पिरिट, दैट्स द पावर ऑफ क्लीन एनर्जी एंड दैट्स द पावर ऑफ इंडिया. ऑल ऑफ दिस साउंड्स ग्रेट बट देयर इज वन स्मॉल प्रॉब्लम. डू यू नो हु इज द वर्ल्ड्स लीडर इन सोलर टेक्नोलॉजी? चाइना. राइट नाउ हमारे सोलर सेल्स चाइना से आते हैं क्योंकि हमने कभी मैन्युफैक्चरिंग पे फोकस ही नहीं किया. एंड दिस नीड्स टू चेंज. India needs to wake up. Now, this can be a threat.
or this can be an opportunity for youngsters like you. Through this video, we want to reach out to smart youngsters of this country. Consider conserving the environment as an opportunity. We get emails, log poochte hain ki koi acha business idea batao. The answer is in front of you. Solar cells banane se solar panel ki recycling tak. This industry is full of potential. 100 years ago, you had to choose environment ya economy. But aaj technology badal rahi. Environment and economy don't have to be on two different sides. What we need is our young energy to back up good projects like solar energy. While fighting with China, we don't have to be another China. We have to be better. Solar energy can truly bring a bright future for tomorrow. Because kal ki raat mein aur aaj ke din mein, sirf ek savere ka fark hai. मुझे ओवरऑल वीडियो देख के बहुत ज़्यादा इस वाले से इन्फॉर्मेशन मिली, क्योंकि मैं भी हमेशा से यही सोचती थी कि सोलर एनर्जी के इतने ज़्यादा फायदे हैं, तो हम सारी चीज़ें सोलर एनर्जी से क्यों नहीं कर लेते, यानी अपनी रिक्वायरमेंट सारी चीज़ें पूरी क्यों नहीं कर लेते. तो इस सवाल का जवाब जो है वो मुझे इस वीडियो में भी मिल गया. जैसे उन्होंने बताया कि एक तो सोलर एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए आपको बहुत बड़ा एरिया चाहिए होता है, और उसके अलावा दूसरा ये कि हम सोलर एनर्जी जो है वो 24/7 जनरेट नहीं कर सकते, क्योंकि जिस तरह क्लाउडी वेदर हो जाता है या कुछ और वैसे भी सिर्फ सोलर एनर्जी जो है वो दिन के टाइम प्रोड्यूस होती है. तो जिस तरह उन्होंने इसका एक बहुत अच्छा सोल्यूशन भी बताया कि जिस तरह एक कंट्री में एक टाइम दिन हो रहा है और उसी टाइम दूसरी कंट्री में दिन रात हो रही है, तो इस तरह अगर इंडिया को या किसी भी कंट्री को डिफरेंट कंट्रीज के साथ कनेक्ट कर दिया जाए इन एंटायर वर्ल्ड, तो बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होगा कि मतलब सारी जगह जो है वो सोलर एनर्जी क्रिएट हो रही है. और जो सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए उन्होंने कितना अच्छा सोल्यूशन बताया कि इंडिया को जो है वो फेज़ वन में मिडल ईस्ट और साउथ एशियन कंट्रीज के साथ कनेक्ट किया जाएगा, और फेज़ टू में अफ्रीकन कंट्रीज के साथ, और फेज़ थ्री में ऑल ओवर द वर्ल्ड इसको जो है वो कनेक्ट किया जाएगा. और दूसरा उन्होंने एक अपनी इतनी बड़ी अचीवमेंट बताई कि जो कोचीन एयरपोर्ट है वहाँ पर उन्होंने जो सोलर एनर्जी का जो काम है वो शुरू किया था, वो 400 पैनल से स्टार्ट किया था, और अब वहाँ पर 46,000 जो पैनल्स हैं वो काम कर रहे हैं. तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि जिस तरह उसके जो सारा इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है वो सारी सोलर एनर्जी से पूरी हो रही है. और जिस तरह उन्होंने बताया कि जो यंग जनरेशन है, जिस तरह वो कह रहे थे कि आइडियाज पूछते हैं, तो जिस तरह उन्होंने बताया कि इन सोलर पैनल्स हैं वो खुद प्रोड्यूस नहीं कर रहे, तो अगर वो ये सोलर पैनल्स जो है वो खुद प्रोड्यूस करना शुरू कर दें, तो वाकई में कि चंद ही सालों में इंडिया जो है वो मजीद बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर लेगा. और बाकी ये कि मुझे ओवरऑल वीडियो देख के बहुत अच्छा लगा, और सोलर एनर्जी के बारे में जो मेरे सवाल थे वो भी क्लियर हो गए. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.